हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं एक होम थिएटर रिपेयर करने वाला हूँ। होम थिएटर में एक प्रॉब्लम आ रही है साउंड की। उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन किस तरीके से होगा आज मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले उस प्रॉब्लम को आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। चलिए मैं इसको ऑन करता हूँ। ये प्रॉब्लम इसमें बन रही है, सट सट का साउंड आ रहा है और कभी कभी बूम सी, एक हमिंग सी आ रही, बहुत ही तेज बूम सी। अभी देखिए, अभी ये चलेगी साउंड, लेकिन कभी कभी ये साउंड बन रही है लगातार। मैं इसको ऑफ करता हूँ, ऑन करता हूँ, अभी चलेगी, लेकिन कभी कभी ये प्रॉब्लम बनी हुई है। वॉल्यूम बिल्कुल कम है, फिर भी ये प्रॉब्लम कभी कभी 160 की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और इसमें दो चैनल हैं, लेफ्ट और राइट। तो सिर्फ लेफ्ट से ही स्पीकर काम कर रहा है और राइट वाला चैनल इसमें काम नहीं कर रहा है। ये कनेक्टर इन्होंने गलत पोजीशन में रखा हुआ है, तो स्पीकर के कनेक्शन यहाँ पर हो रहे हैं इसमें। तो पहले आपको दिखा देता हूँ। एक सॉन्ग कुछ ही सेकंड प्ले करूंगा मैं, ठीक है। ये देखिए, आपने इस स्पीकर में थोड़ा सा साउंड आपने सुना होगा। और दूसरे चैनल पे दिखाता हूँ, एक सेकंड। दूसरा सॉन्ग अभी आ रहा है, ये देखिए, कोई भी इसमें रिस्पॉन्स नहीं है। देखिए, इसमें चैनल में आवाज आ रही है, इसमें नहीं आ रही है। अदर में भी दिखा देता हूँ आपको, कोई रिस्पॉन्स नहीं है। ये तो इनपुट की लाइन है, तो ये आउटपुट की है, तो इसमें ये काम नहीं कर रहा है। ये एक तो राइट चैनल इसका काम नहीं कर रहा, और एक इसमें करकट का साउंड वॉल्यूम कम करने में कभी कभी बहुत ही ज्यादा हो जाता है। इस समस्या का जो समाधान है वो किस तरीके से होगा आज मैं बताऊंगा आपको। ये ब्लूटूथ वाला नहीं, नॉन ब्लूटूथ वाला है। और ये प्रॉब्लम को हम ठीक करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो भैया इसकी किट हम बाहर निकालेंगे। इसको स्क्रू वगैरह सब कुछ हमने निकाला हुआ है। सबसे पहले इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। आपको इसका जो पोटेंशियोमीटर है वॉल्यूम का है, सबसे पहले इसको कंफर्म करना होगा कि ये कंडीशन क्या है इसकी, कहीं ख़राब तो नहीं है, कहीं ये अंदर से इसमें कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है। तो इसको कंफर्म कीजिएगा। तो ये ख़राब नहीं है, ये सही है। मेरे केस में मैंने इसको चेक वगैरह सब कुछ करा है। और इसमें 3 प्रॉब्लम आती है, जैसे कि वॉल्यूम की आती है नंबर 1। नंबर 2, यहाँ पर जो आईसी है, जिस चैनल पे आईसी लगी हुई है और जो चैनल काम नहीं कर रहा है, उस वाली आईसी को हमने पकड़ना है, नंबर 2। और नंबर 3, इसमें जो है, जो रेक्टिफायर डायोड है, वो है ना, शॉर्ट हो जाने की वजह से ऐसा होता है। कोई एक डायोड या कोई 2 डायोड अगर रेक्टिफायर की शॉर्ट हो जाए तो भी सर से आट का साउंड बना है। हालांकि वॉल्यूम तो इसमें जो आवाज़ है वो तो प्रॉपर आ रही है। तो हम सबसे पहले किसमें जाएंगे, हम पहले वॉल्यूम को तो हमने चेक कर लिया अपने तरीके से, इसमें शॉर्ट वगैरह करके देखा और इसमें प्रॉपर चेक करा, तो वॉल्यूम सही था। अब इसमें प्रॉब्लम हमारी आईसी से है। काफ़ी बार क्या होता है कि आईसी अगर सही है तो इसमें जो कार्ड लगा हुआ है सामने, जिसमें हम पेन ड्राइव के लगा हुए हैं, तो उस कार्ड से भी एक चैनल आउटपुट ना होने की वजह से भी ऐसा होता है। तो ऐसे केस में नहीं है, ऐसे केस में बिल्कुल वो। अच्छा, ये कंफर्म करने के लिए आप कैसे कंफर्म करेंगे कि ये कार्ड सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं, तो वो भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं इसको पावर दे देता हूँ। इसको मैंने पावर दे दिया है और पावर देने के बाद पहले तो इसको मैंने एफएम से लाइन पे रख लिया है। तो अब इसमें करना क्या है, देखिए, सबसे पहले तो आपको एक कोई भी मेटल का टूल लेना है, लोहे का या चिमटी वगैरह कुछ भी लेना है। और इसका जो वॉल्यूम का है पोटेंशियोमीटर, वॉल्यूम फुल कर देते हैं। और इसमें 2 पार्ट इसमें बनाए गए हैं, एक चैनल के लिए ये है, एक चैनल के लिए ये है। ये देखिए, तो ये वाला जो है, जैसे मैंने आपको बोला, करकराट साउंड इसमें फिर से बनना शुरू हो गया है। तो एक चैनल काम कर रहा है और दूसरे चैनल पे हम इस तरीके से लगा के जैसे चेक करते हैं, तो ये चैनल काम नहीं कर रहा है। तो ठीक है, इस चैनल पे स्पीकर से कोई साउंड नहीं आ रहा। तो ये राइट चैनल है, तो इसी की आईसी को सबसे पहले हम रिप्लेस करेंगे, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम आती है आईसी सेक्शन से आती है, जो लगातार हमिंग बनने की। ठीक है, तो आईसी पे ही हमें काम करना है। तो इस किट को सबसे पहले बाहर निकालता हूँ मैं। किट को बाहर निकालने के लिए मुझे यहाँ पर साइड में 2 स्क्रू खोलने पड़ेंगे और ये मेन किट बाहर निकालनी पड़ेगी। चलिए निकालता हूँ। फाइनली इस किट को मैंने बाहर निकाल लिया है। काफ़ी बार आपको एक तरीके से और पहचान हो जाती है आईसी खराब होने की। पहचान कैसे करनी है, जो आईसी आपकी खराब होगी वो आपकी ओवरहीट होने लगेगी या बहुत ज़्यादा गर्म होने लगेगी, इस बात का आपने ध्यान देना है। अब देखिए, आईसी को चेक करने की, अगर आईसी शॉर्ट हो तो पता चल जाता है
अगर आईसी शॉर्ट नहीं हो तो फिर हमें आईसी को रिप्लेस ही करना होता है। तो सबसे पहले हमारा काम है इनमें जो डायोड लगी हैं उनको चेक करना है। तो यहाँ पर रेक्टिफाइड डायोड है, 4 डायोड है, इनको चेक कीजिएगा। कंटिन्यूटी या डायोड मोड एक ही होता है, इस पर भी चेक कीजिएगा। कोई डायोड है ना गलत वैल्यू नहीं आना चाहिए, शॉर्ट ही नहीं दिखाना चाहिए। ये डायोड शॉर्ट क्यों आ रहा है भाई? हाँ, ये शॉर्ट नहीं आ रहा असल में, ये कैपेसिटर के साथ में है ना, तो आउटपुट में है, तो ये शॉर्ट है नहीं, दिखा रहा है सिर्फ। अभी आपको और कंफर्म करवा दूंगा। ये देखिए अभी कुछ देर वेट करेंगे तो इसकी शॉर्टिंग चली जाएगी। ऐसे शॉर्टिंग नहीं है भाई, ये कैपेसिटर जो इसके साथ में लगा ना वो चार्ज हो रहा होता है, उस वक्त ये बीप इस तरीके से दिखाता है। तो ये डायोड सही है, खराब नहीं है। हाँ, अगर आपको कंफ्यूजन है तो डायोड को निकाल के चेक कीजिएगा, तभी आपका कंफ्यूजन क्लियर होगा। तो डायोड वैसे शॉर्ट होती है तो काफ़ी बार कार्ड काम नहीं करता, वोल्टेज प्रॉपर नहीं बना पाता, तो डायोड पे हम बिल्कुल भी शक नहीं कर सकते, है ना। अब हम करेंगे क्या, इसमें जिस चैनल पर आईसी काम, जिस चैनल का साउंड नहीं आ रहा उस चैनल की आईसी को हम बाहर निकाल के दूसरी आईसी को लगाएंगे। तो यहाँ पर इसके जस्ट पीछे आप देखिएगा, ये जो कनेक्टर है मे बी, हाँ सॉरी, ये वाला कनेक्टर है, ये वाला चैनल है वो इस तरीके से है, ठीक है। तो इस चैनल पर ये वायर लगी है, ये देखिए 3 वायर आपकी हैं, एक ग्राउंड की है, एक लेफ्ट की, एक राइट की है। तो कंटिन्यूटी मोड पे आते हैं और यहाँ पर चेक करेंगे कि कौन सी वायर वाली है। तो इस वाले, ये नहीं बल्कि ये उस लेफ्ट का चैनल है, तो इस पर हम पकड़ेंगे। तो कंटिन्यूटी किस पे आ रही है अभी कंफर्म करेंगे हम। तो इसमें अभी कंटिन्यूटी चेक करनी है हमने। हाँ, इस रेड कलर की वायर पे ना कंटिन्यूटी इसके साथ में बीच में आ रही है। तो रेड कलर की वायर हमारी है ना, किसकी है, लेफ्ट राइट चैनल की है, यानी कि दूसरी चैनल की। इन्होंने कनेक्टर की जो पोजीशन है बड़ी इन्होंने गलत लगा के रखी हुई है, कंपनी ने ही ऐसी लगा के रखी है। अब देख सकते हैं ग्लू से भरा हुआ है। तो इसमें ये दोनों हमारे साउंड आउटपुट के हैं। तो इस वाले को हम पकड़ेंगे। तो इसका जो बीच वाला पॉइंट है वो रेड कलर की वायर से कनेक्ट है। तो रेड कलर की वायर का जो ये है ना, यहाँ पर जा रहा है ये, तो यानी कि ये जो पॉइंट है वो हमारा स्पीकर आउटपुट के लिए है। तो इसको हम क्या करेंगे, रेड कलर की वायर को हम ट्रैक करेंगे वो किस आईसी के साथ में कनेक्ट है। तो रेड कलर की वायर है ये, इसको हम ट्रैक करेंगे। ये ट्रैक किस आईसी तक जा रहा है वो उसको आप देख लो, यहाँ पर जो आईसी लगी है। और हाँ, आईसी का जो चौथा वाला पिन होता है वो हमारा साउंड आउटपुट के लिए होता है। तो आईसी, इस आईसी पे ये ट्रैक जा रहा है, आप देखो। तो 1 2 3 4, ये ऐसे आईसी की लेग कैसे गिनी जाती हैं, 1 2 3 4, या सामने से इस तरीके से देखोगे तो आप वहां पर चौथी लेग को गिनोगे तो यही वाली चौथी लेग आएगी जो कि इस वाले पॉइंट से कनेक्टेड है। और ये पॉइंट रेड वायर से होते हुए कहाँ तक जा रहा है, इस कनेक्टर के इस वाले कनेक्टर तक जा रहा है। तो इस तरीके से हमने फाइंड कर लिया है। आप ऐसे भी देख सकते हैं, देखिएगा इस पे इस तरीके से लगाओ और वहां पर इसके बीच में इस तरीके से आप देखोगे तो कंटिन्यूटी आएगी। अगर आप दूसरे वाले को ट्रैक करोगे, ये दूसरी आईसी के चौथे पॉइंट तक जा रहा है, इसके बीच में से आप देखोगे तो इसके साथ में कनेक्ट होगा। और जो ग्राउंड होगा, ये बीच वाला जो ग्राउंड होगा वो आपके ये बाहर से कनेक्ट होगा, ये बाहर वाले पॉइंटों से कनेक्ट होगा। तो ठीक है, तो बीच का ग्राउंड होता है, लेफ्ट का इस वाली आईसी के साथ जा रहा है, राइट का इस वाली आईसी के साथ जा रहा है। तो समझ गए होंगे, जिस वाले कनेक्टर पे साउंड नहीं आ रहा, यानी कि जिस वाले पर साउंड नहीं आ रहा है, उसके बीच वाले जो हल्का सा आपको मेटल दिख रहा होगा, बीच वाले को ट्रैक करो, किस वायर के साथ कनेक्ट है, किस पॉइंट के साथ में कनेक्ट है, और उस वायर को आप देखो कि कहाँ पर किस आईसी के साथ में वो जा रहा है। जैसे हमने ट्रैक किया वो इस आईसी के साथ में लगा है, तो हमें अभी कुछ नहीं करना, पहले इस आईसी को निकाल के हमें रिप्लेस करके देखना है, क्योंकि साउंड बनाने का काम हमारा आईसी का है। और डायरेक्ट जो है आईसी से ही डायरेक्ट बीच में कोई कंपोनेंट नहीं लगा हुआ है। किसी किसी में बीच में आपको 10 15 20 ओम्स का रेजिस्टेंस मिल जाएगा, ठीक है, किसी किसी में मिल जाएगा, लेकिन इसमें डायरेक्ट आईसी से ही आउटपुट हो रहा है, तो आईसी को हमें रिप्लेस सबसे पहले करना रहेगा। तो चलिए आईसी को निकालते हैं, उसको रिप्लेस करते हैं। ये वोल्ट हमने खोल लेना है, इस पे लगा हुआ है। एक बार और आपको सलाह दूंगा कि जो कुछ कैपेसिटर्स हैं उनको आप ज़रूर देख लेना, कोई फटा तो नहीं, कोई फूला तो नहीं, इतना ज़रूर देख लेना। हालांकि इसमें इस केस में ऐसा कुछ भी नहीं है, हमने बोर्ड को सही तरीके से देख लिया, इंस्पेक्शन इसका कर लिया है। तो अब हम इस आईसी को बाहर निकालते हैं। अगर आप लाइव देखना चाह रहे तो देख लें, क्योंकि काफ़ी लोग बोलते हैं कि हमें आईसी निकालना नहीं आता, तो किस तरीके से निकालें, तो वही आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से आईसी को निकालना है। ये आपकी डिशोल्डरिंग वायर होती है, आपको
आईसी के ऊपर थोड़ा सा फ्लक्स लगाना रहेगा और इस तरीके से सोल्डरिंग आयरन को आईसी की लेग के ऊपर रखना है। चंद मिनटों में, कुछ ही सेकेंड्स में आईसी हमारी निकल जाएगी। लाइव डबिंग भी हो रही है साथ में, कोई एडिटिंग वगैरह में वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड हम नहीं करते हैं। तो आईसी ये हमारी निकल चुकी है, थोड़ा सा हिलाना है, आईसी निकल चुकी है। आईसी का नंबर क्या है जरा मैं कंफर्म करना चाहूँगा। 2030 है या 2050 इतना कंफर्म हो जाएगा तो हम उस आईसी को लगा पाएंगे बहुत ही। हाँ, ये D2030 आईसी है, यानी कि 2030 साउंड आईसी है 2030A। तो चलिए एक आईसी हम इसी नंबर के इसमें लगाते हैं। तो मेरे पास एक UTC 2030A आईसी है। तो ये देखिए, अच्छे इसमें लेग कैसे गिनते हैं वो पहले बता देता हूँ, फिर लगा लूँगा, ठीक है। तो इसकी लेग गिनने की जो प्रक्रिया होती है, आप कभी भी ऐसे नहीं गिनिएगा, ऐसे गिनिएगा, सामने रखिएगा और टॉप से गिनना स्टार्ट कीजिएगा। 1 2 3 4, ये जो चौथे नंबर की लेग होती है ना, इसी में से हमारा साउंड आउटपुट होता है उस ट्रैक के लिए। तो चलिए फटाफट से इसको लगा लेता हूँ और उसके बाद हम एक बार इसका ट्रायल ले लेंगे। इसमें नट बोल्ट जो लगाने की जो प्रोसेस है वो करता हूँ और इसको सोल्डरिंग वगैरह मैं कर लेता हूँ। तो फाइनली आईसी हमने इसमें भली भांति लगा दी है। अभी मैं बोर्ड को सिर्फ अभी चेक करूँगा, इसमें मैं अदर कुछ भी नहीं करूँगा, सिर्फ अभी मैं इसको चेक करूँगा। अगर दोनों तरफ से साउंड आए तो ठीक है, नहीं आए तो फिर हम अदर जो भी इसमें फॉल्ट आते हैं उनको हम चेक करेंगे। तो चलिए इसको पावर ऑन करता हूँ। इसे मैंने पावर ऑन कर दिया है और अब मैं आपको पहले ये एफएम मोड पे है तो एफएम का साउंड आपको सुना देता हूँ। और कोई भी अभी एक्स्ट्रा साउंड नहीं आ रहा है, देखिए एफएम मोड पे है तो कोई भी एक्स्ट्रा साउंड, कोई हमिंग साउंड कुछ भी नहीं है बेस के स्पीकर से। और हमारा देखिए बेस का जो स्पीकर है वो सिर्फ जो एफएम का जो हमिंग, जो एफएम का जो सर्चिंग साउंड होता है वो आ रहा है, देखिए। और सारी वॉल्यूम कम है तो एक्स्ट्रा कोई नॉइज इसमें नहीं है। और स्पीकर का आपको चला, बेस कम कर लिया मैंने तो स्पीकर का आवाज सुना देता हूँ आपको। ये देखिए, ये ट्रेबल है, ये ट्रेबल है, इसको आप देखिएगा, ट्रेबल जैसे मैं करूँगा तो और वॉल्यूम थोड़ा सा पतली हो जाएगी इसकी। ये एक चैनल इसका काम कर रहा है और दूसरा चैनल आपको दिखा देता हूँ जो तो प्रॉपर चल रहा था। ये चैनल प्रॉपर चल रहा था पहले से ही, ठीक है। और ये चैनल अभी हमने इसमें रिपेयर किया है। ये बेस का है, बेस को भी हमने कम किया है सिर्फ इसको चेक करने के लिए। अभी एक छोटा सा मैं आपको डेमो भी इसमें दे देता हूँ, एक सॉन्ग प्ले करके। वैसे ज़्यादा देर प्ले नहीं करूँगा क्योंकि कॉपीराइट का इशू आ जाता है ना। पहले से मैं इसको पूरा वॉल्यूम कम कर देता हूँ। पेन ड्राइव को रीड करने के लिए हम छोड़ देते हैं। चलिए पेन ड्राइव रीड हो चुकी है, अभी वॉल्यूम आपको सुनाता हूँ दोनों चैनल का। इसमें सॉन्ग आपने सुन लिया होगा, कुछ ही सेकंड का आपको मैंने सॉन्ग सुनाया है, कॉपीराइट का इशू आता है इसीलिए। चलिए इसमें सुनाता हूँ, इसमें और सुना देता हूँ आपको कंफर्म कराने के लिए। चलिए शायद आपने सुन लिया होगा। अभी बेस के साथ में सुनाता हूँ, बेस फुल कर लिया मैंने, ठीक है, हो गया ओके काम अपना। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, ठीक है। और जो प्रॉब्लम थी वो हमारी इस आईसी की वजह से थी। उसमें छोटा सा कोई फॉल्ट अंदर से रह जाता है ना, जिसकी वजह से ये अदर चैनल को भी डिस्टर्ब करता है और शॉर्टिंग आने की वजह से आउटपुट भी नहीं कर पाता है। हालांकि इसमें उतनी शॉर्टिंग नहीं रहेगी, उतनी अगर इसमें शॉर्टिंग रहती तो ये हमारे एम्पलीफायर को भी ऑफ कर देता, यानी कि ये अदर चैनल को डिस्टर्ब करने के साथ साथ अंदर चैनल को भी ये शॉर्ट कर देता। इसमें नॉर्मल हल्का फुल्का प्रॉब्लम रहेगी जिसकी वजह से ये थोड़ा बहुत डिस्टर्ब कर रहा था। हालांकि काम हो चुका है। तो यही है फॉल्ट पकड़ने का सबसे बड़ा तरीका। आप जिस चैनल पर साउंड नहीं आती या प्रॉपर साउंड जिसमें से कट कट के आ रही है, उसी चैनल की आईसी को आप निकाल के अलग कर लो, उसके बाद चेक करो। अगर आपको सही लगे तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर इसमें काफ़ी बार क्या होता है वॉल्यूम का, इसमें वॉल्यूम क्या है ना, दोनों चैनल एक ही वॉल्यूम में दिया जाता है तो एक चैनल का वॉल्यूम अगर खराब हो जाए तो दूसरे चैनल को भी डिस्टर्ब करने लगता है। तो सभी को प्रॉपरली आप चेक करके ज़रूर देखें। कभी कभी हमने देखा है कि इसका जो कार्ड लगा हुआ है, कार्ड से भी हमारे खराबी आती है। तो जब कभी भी फॉल्ट ना मिले तो आप कार्ड को भी एक बार चेंज करके ज़रूर देखिए, डिस्कनेक्ट करके ज़रूर देखिएगा, ठीक है। लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को और एक मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, सीखने में कैसा लगता है, बताइए ज़रूर। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए और सीखने के लिए।